नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल वीडियो देखो यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे एक MP3 सॉन्ग से कैसे आप रिंगटोन मेकिंग कर सकते और एक साथ 4-5 MP3 सॉन्ग्स को कैसे ज्वाइन कर सकते हो। दोस्तों अगर आप जानना चाहते हो तो इस वीडियो का आप लास्ट तक का देखते रहिए और आपको पूरा जानकारी जो है मिल जाएगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले हमारी और आपकी टेक्निकल वीडियो देखो यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं कंप्यूटर, मोबाइल, इंटरनेट एंड टेक्नोलॉजी के संबंध बहुत सारे टिप्स एंड ट्यूटोरियल वीडियो लेकर आता रहता हूँ और उसके साथ साथ एंड्रॉयड मोबाइल का बहुत सारे एप्लीकेशन का रिव्यू भी करता रहता हूँ। तो इस चैनल के माध्यम से आप बहुत कुछ एंड्रॉयड एप्लीकेशन के बारे में जान सकते हो। तो आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो मान लीजिए यह आपका एंड्रॉयड मोबाइल। तो इस प्रोसेस को करने के लिए प्ले स्टोर से एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना होगा। तो प्ले स्टोर पर चलिए और ऊपर सर्च बॉक्स पर टाइप कीजिए MP3 कार्टर एंड जॉइनर। तो यहाँ पर से आपको फर्स्ट एप्लीकेशन का चूज करना होगा। आप इसका आइकन देख के भी पहचान सकते हैं। तो मैं MP3 कार्टर एंड जॉइनर एप्लीकेशन को पहले से इंस्टॉल करके रखा हूँ थोड़ा टाइम बचाने के लिए। इस एप्लीकेशन का रेटिंग देखिए 3.8 रेटिंग है और 1 मिलियन से भी ज़्यादा लोग इस एप्लीकेशन को डाउनलोड किया है। तो मैं ओपन करके कैसे आप यूज़ कर सकते हो वो मैंने आपकी बताने की कोशिश करूँगा। तो इस एप्लीकेशन का इंटरफेस कुछ इस तरह से। अगर आप यहाँ से कोई भी MP3 सॉन्ग्स को ट्रिम या फिर काटर करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर पेस्ट करना होगा। अगर आप कोई भी 2-3 MP3 सॉन्ग्स को ज्वाइन करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप पेस्ट कीजिए और उसका जो सेव फाइल है यहाँ पर वो दोनों सेव रहेगा। तो मैं यहाँ से एक MP3 सॉन्ग से रिंगटोन मेकिंग करके आपको पूरा प्रोसेस बता देता हूँ। तो आपके मोबाइल पर जो MP3 सॉन्ग रहेगा यहाँ पर वो मिलेगा। तो मैं यहाँ से काबिल हूँ इस MP3 सॉन्ग से एक रिंगटोन मेक करना चाहता हूँ। तो आप सिंपली काटिंग पर पेस्ट कीजिए। तो उस MP3 का जो ग्राफ है, साउंड ग्राफ, यहाँ पर वो मिलेगा। तो आपको यहाँ से सिलेक्शन करना होगा। आप बिल्कुल ही देख सकते हैं सिलेक्शन एरिया लाल बॉर्डर से दिखेगा आपको। तो यहाँ पर आप जिस एरिया को सिलेक्ट किया है यहाँ पर आप प्ले करके भी वो गान को सुन सकते हो और स्टार्ट टाइम, एंड टाइम यहाँ पर मिलेगा। तो आप यहाँ पर टाइप करके भी वो लिख सकते हो। तो आपका यहाँ पर प्रोजेक्ट कंप्लीट होने के बाद आप नीचे सेव बटन पर प्रेस कीजिए। जो मैंने रिसेंटली सेव किया है यहाँ पर वो सेव रहेगा। तो ये है वो रिंगटोन। तो मैं इस रिंगटोन को प्ले करके आपको एक प्रूफ देने की कोशिश करता हूँ। आप सुन सकते हो ये बिल्कुल ही एक रिंगटोन मेक हो गया ना। तो नेक्स्ट जो है 2-3 MP3 सॉन्ग्स को आप कैसे ज्वाइन कर सकते हो। तो यहाँ पर आप पेस्ट कीजिए। तो आपके मोबाइल पर जो MP3 सॉन्ग रहेगा यहाँ पर वो मिलेगा। तो मैं यहाँ से इस 2 MP3 सॉन्ग्स को ज्वाइन करना चाहता हूँ। तो ज्वाइन करने के लिए इस बॉक्स पर आपको टिक मार्क देना होगा और नीचे ज्वाइन पर पेस्ट करना होगा और आप यहाँ पर कुछ रीनेम दीजिए और ओके बटन पर प्रेस कीजिए। तो आप रिसेंटली जिस MP3 सॉन्ग्स को ज्वाइन किया है यहाँ पर वो सेव रहेगा। तो ये है वो दोनों सॉन्ग्स एक फाइल के अंदर। तो मैं इस MP3 सॉन्ग्स को सुनना चाहता हूँ। आप सुन सकते हो यहाँ पर 2 रिंगटोन आएगा। ये दोनों रिंगटोन हैं। और आपने शायद जान चुके होंगे रिंगटोन कार्ट एंड जॉइन इस एप्लीकेशन को कैसे आप यूज़ कर सकते। अगर आपको इस एप्लीकेशन के बारे में कोई भी सवाल या फिर सुझाव हो तो नीचे कमेंट सेक्शन पर आप लिख कर बताएं, मैं आपको हेल्प करने की कोशिश करूंगा। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो और बहुत सारे एप्लीकेशन के बारे में जानना चाहते तो मैंने टेक्निकल वीडियो देखो यूट्यूब चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आपको इस चैनल से बहुत कुछ सीखने को मिल सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, फिर मुलाकात होगी ऐसे कोई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तो तब तक के लिए शुक्रिया, नमस्कार। आपका दिन बिल्कुल ही शुभ रहो।